नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। दिनक दिन भयंकर होउछि काल बैशाखी एने आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एबे नुआ सूचना जारी होइछि। तबे आसंता काली पई राज्यर अधिकांश जिले में घड़घड़ी सह वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। विशेषकर उपकूल जिला समेत दक्षिण और उत्तर ओडिशार अधिकांश स्थान में आसंता काली घड़घड़ी सह वर्षा और वज्रपात देखा पाई मिलिबो। से 23 जिला पई येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। तबे एई 23 जिला मानकर घड़घड़ी सह वर्षार संभावना थिबा बेले किछि स्थान में प्रबल वज्रपातर संभावना करछि पाणीपाग विभाग। तबे कोन रहिछि आसुथिबा वर्षा और वज्रपात को नै नुआ रिपोर्ट एहासो आसंता काली केउ सब जिला गुड़िक येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग सर्वप्रथमे जानी रखंतु। ता पूर्व आपण मान अंचल आज स्थिति कौन रही आज आपण मान अंचल में वर्षा होइछि कि नहीं निश्चय कमेंट रे जणाई दिंतु। या सब वीडियो भल लागिले लाइक करे दे चैनल को सब्सक्राइब करी घंटी बटन को दबाई रखंतु। आमे जतबेले भी पाणीपाग जंत ताजा अपडेट नहीं आसीबो आपण माने सर्वप्रथमे देखि परिबे। तबे भारतीय पाणीपाग विभाग आउ एक बड़ सूचना जारी करछि। एक ट्रपलाइन प्रभाव में राज्यर अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। विशेषकर कलाहांडी रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल बौद्ध नयागढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल सहित कटक खुर्दा पुरी जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर केउंझर भद्रक बालेश्वर और मयूरभंज जिला येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। जहाँकि आसंता काली एही सबु जिला मानकरे घड़घड़ी सह वर्षा सहित पवन बेग 50 ରୁ 60 किलोमीटर किंबा ताठू अधिक बहिबा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना देइछि। यासो एई सब जिला गुड़िकरे गोटे किंबा दुईटी स्थान में प्रबल घूर्णिझड़र संभावना करछि पाणीपाग विभाग। सेपटे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षरु कटक जाजपुर भद्रक और बालेश्वर जिला प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित घड़घड़ी संभावना थिबा बेले एई सब जिलार जिलापाल मानकु मध्य सतर्क करा जाइछि। एसहित एई सब जिले में रहिथिले आपण माने निश्चय वर्षा और वज्रपात समय घर न बाहरिया पई पाणीपाग विभाग पक्षरु परामर्श जारी होइछि। तबे ये थिला आज पाणीपाग को नहीं ताजा अपडेट। एही भली पाणीपागर ताजा अपडेट प्रतिदिन पाइबा पई चैनल को सब्सक्राइब कर रखिथांतु।